Hey everyone, good morning all of you. How are you doing today? Doing good? Great. So welcome back to my channel English Impact, and I'm your trainer and mentor Prabhakar sir. So in today's tutorial we will continue further in our idioms and phrases series. Yes. And again we are going to learn three beautiful idioms. Yes. So I hope you are following the entire playlist of idioms and phrases, learning, enjoying, maza aa raha hai? Great. Yes, I've given you beautiful idioms with sufficient examples. So are you doing your own practice? Great. So shall we continue further? Yes. All set? Fantastic. So first one is out of touch. Not communicating with each other. एक दूसरे से बात नहीं हो रही है. Out of touch है. I don't know where he lives. मुझे नहीं पता वो कहाँ रहता है. We have been out of touch for a while. कुछ समय से हम लोग टच में नहीं है, बात नहीं होती है. ठीक है, एक दूसरे से बात नहीं होती है. आउट ऑफ टच है. क्लियर? आई बीन आउट ऑफ टच विद माय स्कूल फ्रेंड्स फॉर इयर्स. सालों तक मैं अपने फ्रेंड से, स्कूल फ्रेंड से आउट ऑफ टच रहा. बात नहीं हुई उनसे, सालों तक बात नहीं हुई उनसे. ठीक है, क्लियर है? आउट ऑफ टच. आगे समझ में? यस. मूव टू द नेक्स्ट वन. आउट ऑफ टर्न. यू से समथिंग, आपने कुछ ऐसा बोल दिया जो कि नहीं, आप नहीं बोल सकते थे. ठीक है, यू आर नॉट सपोज टू से एंड मेक पीपल अपसेट, और उसने लोगों को अपसेट कर दिया. क्लियर हुआ? यस. यू आर नॉट सपोज टू से. ठीक है, नहीं थे आप नहीं बोल सकते थे. ठीक है, और आपने वो बोल दिया एंड लोग अपसेट हो गए. आई एम सॉरी इफ आई स्पोक आउट ऑफ टर्न एट द मीटिंग. आई एम सॉरी, मुझे माफ कर दीजिएगा अगर मैंने मीटिंग में आउट ऑफ टर्न बोल दिया हो. मतलब ऐसा कुछ बोल दिया जो मुझे नहीं बोलना चाहिए था, तो मैं माफी चाहता हूँ उसके लिए. क्लियर? द स्टूडेंट वॉज स्कॉल्डेड फॉर स्पीकिंग आउट ऑफ टर्न. स्टूडेंट को आउट ऑफ टर्न, ठीक है, उसने जो बोल दिया उसके लिए उसे डांटा गया. यस, द स्टूडेंट वॉज स्कॉल्डेड फॉर स्पीकिंग आउट ऑफ टर्न. ठीक है, क्लियर हुआ है? So he was not supposed to say that. या फिर उसकी बारी नहीं थी. ठीक है, उसके लिए फिर उसे डांट पड़ी. क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट वन इज आउट ऑफ पॉकेट. पेइंग विद योर ओन मनी. आपको आउट ऑफ पॉकेट पे करना पड़ रहा है, आपको अपने पैसे देने पड़ रहे हैं. इंस्टेड ऑफ योर कंपनी और इंश्योरेंस पे. आपकी कंपनी, इसके बजाय कि आपकी कंपनी को पे करना था, ठीक है, आपकी इंश्योरेंस कंपनी को पे करना था, और वो पे नहीं कर रहे हैं, और आपको आउट ऑफ पॉकेट पे करना पड़ रहा है. अपना पैसा आपको पे करना पड़ रहा है. क्लियर? Yes, so let's go ahead with some examples. चलिए, first one is he has excellent health insurance. उसके पास एक कमाल का health insurance है, and he doesn't need to pay anything out of pocket. और उसे पॉकेट से कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं होती है. उसके पास एक बहुत कमाल का हेल्थ इंश्योरेंस है, और उसको पॉकेट से कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं होती है. I had to pay for the repairs out of pocket. मुझे वो जो रिपेयर हुई, मुझे अपने पॉकेट से देना पड़ा. हाँ, उस रिपेयर का पैसा मुझे अपने पॉकेट से देना पड़ा. So clear? So again we learned three beautiful idioms. So just go ahead, frame your own sentences and share it in the comment box. I'll definitely go ahead and share feedback on that. Alright, so that's all for today. Thanks for watching, and don't forget to hit the like and subscribe button. I'm on a mission to transform your broken English into fluent English. Thanks for watching. Have a great day.